हेलो दोस्तों, वीआईपी यूट्यूबर विपिन कुमार में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं एक टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है दोस्तों। उससे पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, वो टॉपिक है झारखंड सिविल कोर्ट असिस्टेंट और क्लर्क का, जो सभी बच्चे जानते हैं कि इसका रिजल्ट आ गया है। अब इसका नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों कंप्यूटर स्किल टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट और उसके बाद इंटरव्यू। तो दोस्तों, यही मैं टॉपिक पे बात करने वाला हूँ कि कैसे टाइपिंग टेस्ट के लिए तैयारी करेंगे, ताकि हम सभी लोगों का स्पीड, जो बच्चे कैंडिडेट पास किए हैं उनके लिए, कि कैसे स्पीड बढ़ाए। जिनका घर में सुविधा है वो कैसे तैयारी करें, वही मैं वीडियो आपको दिखाऊंगा कि कैसे सेटअप करना है। और जो भी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, कैंडिडेट हैं जो कोचिंग में अपना तैयारी कर रहे हैं टाइपिंग का, तो दोस्तों उन कैंडिडेट के लिए है जो घर पे तैयारी कर रहे हैं अपने डेस्कटॉप पे, अपने लैपटॉप पे। तो वही मैं इसमें आपको बताऊंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों, और मैं दिखाऊंगा वो सेटअप। तो आप लोग वीडियो में बने रहें। चलिए मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। और हाँ दोस्तों, बताने से पहले कि कितना हम घंटा टाइपिंग करें जो और स्पीड बढ़े, वो भी मैं डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो दोस्तों चलिए, सबसे पहले मैं आपको सेटअप दिखाने जा रहा हूँ। ये रहा दोस्तों सेटअप। मैंने सेटअप ऐसा बना के रखा है ताकि आप सभी बच्चे लोग को भी ये वीडियो, जो बच्चे लोग देखेंगे उनको देख के प्रेरणा मिलेगी और मोटिवेशन होंगे। तो दोस्तों ऐसा मैं सेटअप बनाया हूँ। ये देखिए, आप लोग भी घर में इस तरह सेटअप बना के आप लोग टाइपिंग टेस्ट का तैयारी कर सकेंगे। तो दोस्तों कैसा लगा दोस्तों ये सेटअप, आप लोग जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, आप लोग को कम से कम 8 घंटा टाइपिंग कीजिए दोस्तों। रेस्ट थोड़ा सा बीच में ब्रेक लेके आपको कंटिन्यू रहना है दोस्तों। जब तक आपका टाइपिंग टेस्ट का डेट ना आ जाए तब तक करना है दोस्तों, क्योंकि नेक्स्ट स्टेप टाइपिंग ही है। टाइपिंग में क्वालिफाई कीजिएगा तब आपको इंटरव्यू के लिए भेजा जाएगा। तो दोस्तों ऐसा सेटअप बनाइएगा। और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा दोस्तों कमेंट में करके। और हाँ दोस्तों, नेक्स्ट स्टेप मैं इंटरव्यू के लिए भी बताने वाला हूँ कि कैसे इंटरव्यू के लिए तैयारी करें। तो दोस्तों मेरे चैनल में बने रहिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा मेरे इस चैनल के माध्यम से। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय दोस्तों, टाटा।